नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे साथ यूट्यूब चैनल। दोस्तों मेरा नाम सैनी है और डीजी सेट के अंदर एक और छोटी स्टार में उसको समझ लेते हैं कि आपसे इंटरव्यू पूछ सकता है, ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि भाई डीजी सेट में पीटी पंप क्या काम करता है या इसका क्या रोल है, या उससे बोले कि इंटरव्यू में एग्जामिनर पूछ सकता है कि भाई आपने डीजी सेट चलाया तो उसमें आपने पीटी पंप का नाम सुना है, आप लोग सुना तो क्या काम करता है इसके बारे में बताइए आंसर। तो आपको आंसर देना होगा कि सर डीजी सेट में जो पीटी पंप रहता है, पीटी का फुल फॉर्म रहता है पी फॉर प्रेशर, टी फॉर टाइमिंग और पंप है। तो प्रेशर टाइमिंग पंप है, इसका काम ये डीजी सेट में रहता है कि सिलेंडर में फ्यूल्स पहुंचाने के लिए टाइमिंग के अकॉर्डिंग ये बाल्ब को ऑपरेट करता रहता है, मतलब बाल्ब को ऑन ऑफ करेगा किसमें, सिलेंडर में फ्यूल पहुंचाने के लिए, इसलिए इसको दिया है प्रेशर टाइमिंग पंप। टाइमिंग के अकॉर्डिंग ये बाल्ब को ऑन ऑफ करता रहेगा ताकि सिलेंडर में पर्टिकुलरली उस एक मेंटेन बना रहे फ्यूल। साथ में ये उस सिलेंडर में जो फ्यूल है उसका प्रेशर को भी मेंटेन कर रखता है, प्रेशर कम ना हो उसको कंप्रेस करता रहता है, प्रेशर देता रहता है। तो पीटी पंप एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डीजी सेट के अंदर, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो आई होप एक छोटा सा टॉपिक, छोटा सा टर्म्स के बारे में आपको पता चला होगा। वीडियो लाइक करें, मित्रों से शेयर करें और छोटी सी अगली वीडियो चाहते हैं सब्सक्राइब कर लें हमारे साथ यूट्यूब चैनल को। मिलते हैं अगली एक और शॉर्ट वीडियो साथ, तब तक के लिए नमस्कार।